أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Para 12, Book 3, Surah Hud, Ayat number 84 to 123 and Surah Yusuf, Ayat number 1 to 17. Inshallah, आज कवर करेंगे. शुरू करते हैं. بسم الله الرحمن الرحيم. وَأُرْ إِلَى مَدْيَنَ مدین کی طرف اخاہم ان کے بھائی شعیبن شعیب کو بھیجا. قال اس نے کہا یا قومی اے میری قوم اعبدوا اللہ تم سب عبادت کرو ایک اللہ کی ما نہیں ہے لکم تمہارے لیے من الہ کوئی معبود غیرہ اس کے سوا ولا تنقصوا اور نہ تم سب کمی کرو المکیال ماپ والمیزانہ اور تول میں انی اراکم بے شک میں دیکھتا ہوں تمہیں بخیرین اچھے حال میں و انی اخاف و بے شک میں ڈرتا ہوں علیکم تم پر عذاب یوم محیط ایک گھیرنے والے دن کے عذاب سے. آیت نمبر 84 ہے یہ, اور اس میں بنیادی بات جو کہ ہر رسول یا ہر نبی لے کر آتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ احکام ہے بنیادی, جن میں سب سے پہلا حکم تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو, دوسرا یعنی کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں, اور تیسری یہاں پر ایک بہت اہم برائی کے بارے میں بات کیا جا رہا ہے, بات کی جا رہی ہے, اور وہ ہے ناپ اور تول میں کمی جو کہ حضرت جو کہ قوم مدین میں تھی, حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم میں یہ کمی تھی, جس سے انہوں نے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا حکم دیا, اس کے بعد یہ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, یہ چیز ان کو باور کرائی, ان کو اس چیز کا احساس دلانے کی کوشش کی, اور تیسری بات یہ ناپ اور تول میں کمی, یہ تیسری سب سے بڑی برائی تھی جو کہ اس قوم میں پائی جاتی تھی, اس برائی کی طرف ان کی توجہ دلائی ہے. اور پھر فرماتے ہیں کہ بے شک میں دیکھتا ہوں تمہیں اچھے حال میں اور بے شک میں ڈرتا ہوں تم پر ایک بڑے دن کے عذاب سے, یعنی کہ ابھی تو تم بہت اچھے حال میں, اللہ تعالیٰ نے اپنی رسی دراز کی ہے تم پر, لیکن اگر تم اپنی انہی برائیوں میں مبتلا رہے تو ایک دن بڑے عذاب سے بھی دوچار ہو سکتے ہو. آیت نمبر 85-86, وا اور یا قومی اے میری قوم اوفو المکیال سب پورا کرو ماپ والمیزانہ اور تول کو بالقسط ساتھ انصاف کے. وا اور لا تب خسو نہ تم سب کم دو الناس لوگوں کو اشیاءہم ان کی چیزیں ولا تعثو اور مت تم سب پھرو فی الارض زمین میں مفسدین فساد کرنے والے بن کر. بقیت اللہ اللہ کا باقی بچا ہوا یعنی جائز منافع خیر لکم بہتر ہے تمہارے لیے ان اگر کون تم ہو تم مؤمنین سب ایمان لانے والے. وا اور ما نہیں ہوں انا میں علیکم تم پر بھی حفیظ ہرگز کوئی نگہبان. اچھا اب اس میں کس چیز کا ذکر ہے, لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دو, فساد نہ کرو, اللہ کا باقی بچا ہوا جائز منافع, یعنی اس چیز میں کس اس آیت میں بھی اسی چیز کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے کہ جو کہ سب سے بڑی برائی تھی قوم مدین کی کہ وہ لوگوں کو جب ناپ کا چیزیں دیتے تو ان کی چیزیں کم دیتے, اور ناپ اور تول میں اس کمی کی وجہ سے obviously سی بات ہے کہ فساد پھیلتا ہے, تو ظاہری بات ہے جب آپ لوگوں کو ان کی چیزیں مکمل نہیں دیں گے ناپ اور تول میں کمی کریں گے تو اس سے بگاڑ پیدا ہوتا ہے, بگاڑ جو ہوتا ہے وہ فساد کی ہی صورت ہوتا ہے, تو لہٰذا یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ نہ لوگوں کو ان کی چیزیں کمی نہ دو اور فساد نہ کرو, یعنی اگر تم جائز طریقے سے ان کو پورا پورا دو گے منافع دو گے تو اس سے جو تمہاری کمائی ہوگی جو تمہاری بچت ہوگی وہی اللہ کا بچا ہوا باقی ہوگا, یعنی وہ جائز منافع وہ طیب ہے اور وہیں تمہارے لیے بہتر ہے خیر لکم. اور پھر فرمایا جا رہا ہے کہ اور میں تم پر کوئی حفیظ یعنی تم پر کوئی نگہبان نہیں ہوں, یعنی میں تمہیں برائی سے روک سکتا ہوں نیکی کی تلقین کر سکتا ہوں لیکن میں تم سے زور زبردستی کوئی کام نہیں کروا سکتا. آیت نمبر 87, قالو انہوں نے کہا یا شعیب اے شعیب اصلاتو کا کیا تیری نماز تأمرو کا تجھے حکم دیتی ہے ان نترکا کہ ہم چھوڑ دے ما یعبدو جن کی ہم عبادت کرتے تھے ما یعبدو جن کی عبادت کرتے تھے آباؤنا ہمارے اباؤ اجداد او ان نفعل یہ کہ ہم کریں فی اموالینا اپنے مالوں میں ما نشاء جو ہم چاہیں انک لانت الحلیم الرشید بے شک تو یقیناً بہت بردبار بڑا سمجھدار ہے.
यहाँ पर जो कौम शोएब है उन्होंने उसने सवालिया और तंजिया अंदाज अपनाया है, यानी कि पहले तो वो सवाल कर रही है कि क्या तेरी इबादत तुझे इस चीज का हुक्म देती है कि हम जिन माबूदों को हमारे आबाओ अजदाद पूजा करते थे हम उनको छोड़ दें, या ये कि हम अपने माल जो के बकौल उनके के वो अपनी मेहनत से कमाते थे उनको अपनी मर्जी से खर्च नहीं कर सकते। आखिर में जो उन्होंने कहा है इन्नकल अंतल हलीम रशीद, ये बिलाश ये उनका एक तंजिया अंदाज है, यानी कि तुम हम में एक तुम ही समझ वाले रह गए हो, तुम ही एक बुर्दबार रह गए हो, बाकी किसी को समझ ही नहीं। आयत नंबर 88, कौल उसने कहा या कौमी ए मेरी कौम आ क्या आई तुमने गौर किया या तुमने देखा इन को तू अगर हूं मैं आला बय्यिनतिन वाज़े दलील पर मेरे रब्बी अपने रब की तरफ से वा रज़क़नी और उसने रिस्क दिया हो मुझे मिन्हु अपनी तरफ से रिस्क का हसना अच्छा रिस्क वमा और नहीं उरीदू मैं चाहता अन उखालिफकुम के मैं तुम्हारे खिलाफ इर्तकाब करूँ इला उसकी तरफ मा जो अन हाकुम मैं मना करता हूँ तुम्हें अनहु अन उससे इन उरीदू नहीं मैं चाहता इल्लल इस्लाह मगर तुम्हारी इस्लाह मा जितनी इस्तताउतु मैं कर सकूं वमा और नहीं है तौफीक की मेरी तौफीक इल्ला बिल्लाह मगर अल्लाह से अलैही ही उसी पर तवक्कल तू मैंने भरोसा किया हुआ इलैही ही और उसी की तरफ उनीब मैं रुजू करता हूँ। यानी इसमें ये कहा जा रहा है कि तुम लोग क्या इस चीज पर गौर भी किया है कि अगर बिलाश मैं अपने रब की तरफ से एक वाजे दलील पर हूँ और उसने मुझे अच्छा रिस्क दिया हुआ है, यहाँ पर अच्छे रिस्क से मुराद नबुवत भी हो सकती है, तो क्या ऐसा हो सकता है कि मैं तुम जो बुराइयों का इर्तकाब करते हो मैं अपनी अच्छाई को छोड़कर अच्छे अमल को छोड़कर तुम जो बुराइयों का जिन बुराइयों का इर्तकाब करते हो उनका इर्तकाब करना शुरू कर दूं। इन उरीदु इल्लल इस्लाह मस्तता इस नहीं मैं चाहता मगर तुम्हारी इस्लाह जितनी मैं कर सकूं, यानी कि मेरी मेरा मकसद तुम्हें बुराइयों से रोकना ही है कि मैं तो तुम्हारी इस्लाह करना चाहता हूँ और मेरी इस्लाह की जो करना है उसकी तौफीक भी अल्लाह ताला की ही तरफ से है मुझे, यानी कि अगर अल्लाह ताला की तौफीक ना हो तो मैं तुम्हारी इस्लाह नहीं कर सकता। वया कौमी और ऐ मेरी कौम ला यजरिमन्नकुम ना हरगिज उकसाए तुम्हें शिका की मेरी मुखालफत अन युसीबकुम इस बात पर कि पहुंचे तुम्हें मिसलुमा उस अजाब के मिसल जो असाबा पहुंचा कौम नूहिन कौम नूह औ या कौम हूदिन या कौम हूद औ या कौम सालिहिन कौम सालेह को वमा और नहीं है कौम लूतिन कौम लूत में कुम तुम में से भी बाईद हरगिज कुछ दूर वस्तग़फिरू और तुम सब बख्शिश तलब करो रब्बकुम अपने रब से सुम्मा फिर तूबू तुम सब तोबा करो इलैही उसी की तरफ इन्ना रब्बी बेशक मेरा रब रहीम बहुत रहम करने वाला वदूद नहायत मोहब्बत करने वाला है। यानी इस चीज में हजरत शुएब अलैहिस्सलाम उनसे ये कह रहे हैं कि तुम मेरी मुखालफत और मेरी जिद में कहीं किसी बड़े अजाब से दोचार ना हो जाओ, यानी तुम मेरी मुखालफत तो कर रहे हो मेरी जिद तो कर रहे हो लेकिन ये मुखालफत और जिद कहीं तुम्हें बड़े अजाब से दोचार ना कर दे जैसा कि कौम नूह कौम हूद और कौम सालेह को पहुंचा था और कौम लूत भी तुमसे हरगिज दूर नहीं है, यानी कि उनका उन्होंने जो किया उस अगर तुम्हारे हालात ऐसे हैं कि हो सकता है तुम्हें भी उन जैसा ही अजाब मिले क्योंकि तुम भी उन्हीं बुराइयों का इर्तकाब कर रहे हो। फिर ये कि बख्शिश तलब करो अपने रब से तोबा करो यानी उसी की तरफ लौटो क्योंकि अल्लाह ताला बहुत रहम करने वाला वदूद बहुत मोहब्बत करने वाला है। कालू उन सब ने कहा या शुएबू ए शुएब मा नफ़क़तु नहीं हम समझते कसीरन बहुत कुछ मिम्मा उन बातों में से जो तकूलू तू कहता है वह इन्ना और बेशक हम लना रौ का अलबत्ता हम यकीनन तुझे देखते हैं फीना अपने दरमियान गईफन कमजोर वा और लौला अगर ना होती रह तू का तेरी बरादरी या तेरा कबीला लरजम ना का तो जरूर हम संसार कर देते तुझे वमा और नहीं है आता तू अलैना हम पर भी अजीज हरगिज गलबा पाने वाला। यानी इसमें उन्होंने कहा कि बहुत सी बातें हम तुम्हारी समझ नहीं पाते, इसमें वो बातें भी हो सकती हैं जो यानी कि गैब का इल्म है जन्नत जहन्नम आखिरत का अजाब ये वो बातें जो कि वो समझते हैं शायद उनको समझ नहीं आ सकती, या ये तंजिया भी हो सकता है कि जाहिर बात है कि जो बातें हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के सामने करते थे वो कोई इबहाम वाली नहीं थी वो उनको समझ आती थी लेकिन वो तंजिया ही कहते थे कि हमें तो तुम्हारी कोई बात समझ नहीं आती। दोनों मफहूम इसके सही हैं। फिर ये वो कह रहे हैं कि हम तो तुम्हें कमजोर समझते हैं
और अगर कबीला ना होता तो हम तुम्हें संसार कर देते। यानी इससे मुराद ये नहीं कि उनका हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का कबीला हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के साथ था, बल्कि ऐसा इसलिए वो कह रहे हैं कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का जो कबीला था वो भी कुफ्र और शिर्क में उन लोगों के साथ ही था, इसलिए वो अपने कबीले का लिहाज करते हुए वे कह रहे हैं कि हम कबीले का लिहाज कर रहे हैं, इसलिए हम तुम्हें कुछ नहीं कह रहे, वरना हम तुम्हें संसार कर देते। और ज़ईफ़न यानी कि कहा जाता है कि हजरत शुएब अलैहिस्सलाम जिस्मानी लिहाज से भी ज़ईफ़ है और उनकी नज़र भी कुछ कमजोर थी, तो ये उस हवाले से भी हो सकता है कि यानी कि हम तुम्हें अपने दरमियान कमजोर पाते हैं, अगर तुम्हारा कबीला ना होता तो हम जरूर तुम्हें संसार करते थे, यानी तुम हम पर किसी किसी तरह भी गालिब नहीं हो। कौला, उसने कहा, या कौमी, ऐ मेरी कौम, अरख्ती, क्या मेरी मेरी बरादरी या मेरा कबीला, अज़्ज़ु, ज्यादा जबरदस्त है, अलैकुम, तुम पर, मिनल्लाहि, अल्लाह से, वत्तख़ज़्तुमूहु, और तुम सब ने बना रखा है उस यानी अल्लाह को, वराअकुम ज़िहरिया, अपनी पीठ पीछे फेंका हुआ, इन्ना रब्बी, बेशक मेरा रब, बिमा, उसको जो तअमलून, तुम सब अमल करते हो, मुहीत, घेरने वाला है। शुएब अलैहिस्सलाम यहाँ पर उनसे सवाल कर रहे हैं कि क्या तुम्हें अल्लाह ताला से ज्यादा अपने कबीले का डर है, यानी मेरे कबीला तुम्हें अल्लाह ताला से ज्यादा जोरावर नजर आता है कि तुमने अल्लाह ताला के अहकाम को अपने पसे पुश डाल दिया है, बेशक जो तुम कर रहे हो अल्लाह ताला उसको यकीनन तुम्हारे अमाल को घेरने वाला है। वया कौमी, और ऐ मेरी कौम, इमलू, तुम सब अमल करो, आला मकानातिकुम, अपनी जगह पर, इन्नी, बेशक मैं भी आमिल, अमल कर रहा हूँ, सौफ तअलमूना, अनकरीब तुम सब जान लोगे, मन उसे जो याती ही कि आता है उस पर, अजाब उन अजाब, युखजी ही जो रुस्वा कर देगा उसे, वमन और उसे जो के हुआ वो काजिब झूठा है, वर्तकीबू और तुम सब इंतजार करो, इन्नी बेशक मैं भी माकुम तुम्हारे साथ रकीब इंतजार करने वाला हूँ। यानी इसमें जब उन्होंने बार बार शुएब अलैहिस्सलाम के समझाने के बावजूद अपनी अपनी जिद पर डटे रहना बेहतर समझा, वो उन्होंने अपनी बुराइयों को करना ना छोड़ा, तो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम अपनी जगह अमल करो, मैं भी अपनी जगह अमल कर रहा हूँ, अनकरीब तुम्हें वो अजाब पहुंचेगा जो तुम्हें रुसवा कर देगा और पता चल जाएगा कौन झूठा है, बेशक तुम इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करने वाला हूँ। वलम्मा, और जब जा आ गया अमरुना, हमारा हुक्म, नजैना, तो हमने निजात दी, शुएबन, शुएब अलैहिस्सलाम को, वल्लज़ीना, उन लोगों को, जो आमनू, सब ईमान लाए, माहू, साथ उसके, बिरहमतिन मिन्ना, अपनी तरफ से रहमत के साथ, वअखज़त अल्लज़ीना, और पकड़ लिया उन लोगों को जिन्होंने, ज़लमू, जुल्म किया था, अस्सैहतु, चीखने, फअसबहू, तो हो गए वो सब, फी दियारिहिम, अपने घरों में, जासिमीन, सब ऊंधे मुंह गिरे गिरे हुए, कअल्लम, गोया के नहीं, यग्नऊ, वो सब बसे थे, फीहा, उन घरों में, अला, खबरदार, बुअदन, दूरी है, ली मदियना, अहले मदियन के लिए, कमा, जिस तरह बाइदत, दूर हुई, समूद, कौमे समूद, तुम अपनी जगह अमल करो, मैं अपनी जगह अमल करूँ। अच्छा, नेक्स्ट है, शुएब और बाकी ईमान लाने वाले जो थे, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम और जो बाकी ईमान लाने वाले थे, उनको तो अल्लाह ताला ने उनके ईमान की बदौलत निजात दे दी, लेकिन जो लोग जुल्म करने वाले थे उनको एक चिंगाड़, अस्सैहतु, जिसका मानी है चिंगाड़, एक जोरदार चीख ने आ पकड़ लिया, यानी कि कहते हैं कि वो चीख इतनी जोरदार थी कि उससे उनके दिल पारा पारा हो गए और वो अपने घरों में ऊंधे मुंह पड़े रह गए, और वो ऐसे अपने घरों में ऊंधे मुंह पड़े हुए थे और ऐसे तबाह बर्बाद हो गए थे गोया कि वो अपने घरों में कभी बसे ही नहीं थे। अच्छा, और यहाँ पे खबरदार, दूरी है अहले मदियन के लिए, यानी दूरी का मुराद है कि अल्लाह ताला की रहमत से दूरी, उन पर लानत है, और ये उस लानत, ये दूरी उसी तरह है जैसे कौम समूद के लिए थी। वलकद, और बिला शुबा, यकीनन, अरसलना, हमने भेजा मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम को भी, आयातिना, अपनी निशानियों के साथ, व सुल्तान मुबीन, और वाज दलील के साथ, इला फिरऊन, तरफ फिरौन के, व मलाईही, और उसके सरदारों की तरफ, फतबऊ, तो उन्होंने पैरवी की, अमरा फिरऊन, फिरौन के हुक्म के, वमा, और ना था, अमरु फिरऊन, फिरौन का हुक्म, बिरशीद, बिल्कुल भलाई वाला। यानी मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा आयात और किताब मुबीन के साथ फिरौन और सरदारों की तरफ, फिरौन के हुक्म की उन्होंने पैरवी की बजाय मूसा अलैहिस्सलाम के हुक्म की पैरवी करने की, और यकीनन फिरौन का हुक्म भलाई पर नहीं था। यानी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो हुक्म लेकर आए थे वो यकीनन रुश्दो भलाई वाला था, उस हुक्म की उस पर अमल करने के बजाय उन्होंने फिरौन के जो कि उनको कुफ्र और शिर्क पर आमादा कर रहा था उस हुक्म की पैरवी की, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिरौन का हुक्म बिल्कुल भी भलाई वाला नहीं था।
या कुदूमू वो आगे हो, आगे आगे होगा, कौम हू अपनी कौम के, यौमल कियामह क्यामत के दिन, फऔरदहुम फिर वो जा दाखिल करेगा उन्हें, अन्नार आग में, वबिसा और बुरी जगह है, अलविरदू पीने की जगह, अलमौरूद जिस पर पीने के लिए आया जाए, वह उत्बिउ और वो सब पीछे लगाए गए, फी हाजी इस दुनिया में, लानतन लानत, व यौमल कियामह और क्यामत के दिन भी, बिसा बुरा है, अर्रिफ्दु अतिया अलमरफूद जो किसी को दिया जाए। फिरौन क्यामत के दिन अपनी कौम के आगे होगा, यानी जैसा कि दुनिया में उस कौम, वो कौम फिरौन की पैरवी करती थी, उसी तरह क्यामत के दिन भी फिरौन की मैयत में ही वो कौम होगी, और फिरौन अपनी कौम को लेकर सीधा जहन्नुम में दाखिल हो जाएगा, यानी कि फिर वो उसकी पैरवी करते करते जहन्नुम में चले जाएंगे सब। यानी कि ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उनको दुनिया में भी उनके पीछे लानत लगा दी गई, और क्यामत वाले दिन भी उनके उनके ऊपर लानत ही है। यानी और ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कितना बुरा इनाम है जो ये उनको दिया जाए, यानी दुनिया में भी लानत, रोजे क्यामत भी जहन्नुम की आग, तो ये बहुत ही बुरा अतिया है जो किसी को दिया जाए। जालिका ये मिन अम्बाई खबरें हैं, अलकुरा चंद तबाशुदा बस्तियों की, नकुस्सुहू जो हम बयान करते हैं उनको, अलैका आप पर, मिनहा उन बस्तियों में से, कायमुन कुछ कायम है, वह हसीद और कुछ मिट चुकी हैं, बस्तियों की कुछ खबरें हम आप पर बयान करते हैं उन्हें, यानी कि ये जो खबरें हैं बस्तियों की जो ये हैं, ये हम इनको आप पर बयान कर रहे हैं, इनको आपने अपनी तरफ से नहीं गढ़ा हुआ, ना ही आपने किसी और उस्ताद से इनको सीखा है, बल्कि हम हैं जो इनको आप पर बयान करते हैं, और इनमें से कुछ बस्तियां ऐसी हैं जो कायम हैं और कुछ मिट चुकी हैं, यानी कुछ बस्तियों के तबाही के आसार अभी भी मौजूद हैं, लेकिन कुछ बिल्कुल ही नेस्तो नाबूद हो चुकी हैं। वमा और नहीं, गलम ना हूं हमने जुल्म किया उन पर, वाला कि लेकिन गलम हूं उन्होंने खुद जुल्म किया, अनफुसहुम अपनी जानों पर, फमा फिर ना अगनत काम आए अनहुम उनसे, आलिहतुहुम उनके माबूद, अल्लती जिन्हें यदउना वो सब पुकारते थे, म्यों दूनिल्लाही अल्लाह के सिवा, म्यों शई इन कुछ भी, लम्मा जब जा आ गया अम्रु रब्बिक तेरे रब का हुक्म, वमा और नहीं जादू हूं उन सब ने कुछ इजाफा किया उनको, गैर तत्बीब सवाए बर्बादी के। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने तो उनकी तरफ अपने रसूल भेजे थे जिन्होंने उनको बुराई से रोका, उनको नेकी का हुक्म दिया, उनको एक अल्लाह की इबादत करने का हुक्म दिया, जिसकी उन्होंने जिस बात जिसको उन्होंने नहीं माना, तो हमने उन पर कोई जुल्म नहीं किया, बल्कि उन्होंने खुद अपने नफ्सों पर जुल्म किया है, और खुद उन्होंने अपने लिए ये आग खरीदी, और वो मबूद जिनको वो समझते थे कि मुश्किल वक्त में वो उनके काम आएंगे, जिनको वो पुकारते थे अल्लाह के सिवा, तो वो मुश्किल वक्त में जब वो अब आग में जाने वाले जाएंगे तो उनके कोई काम नहीं आएंगे, और उन माबूदों ने उनको किसी चीज में इजाफा नहीं किया सिवाय बर्बादी के। वकजालिका और इसी तरह होती है, अखदु रब्बिक तेरे रब की पकड़, इजा जब अखदल कुरा वो पकड़ता है बस्तियों को, वह इस हाल में के हिया वो वालिमतुन जुल्म करने वाली होती हैं, इन्ना बिला शुबा अखदहू उसकी पकड़ अलीमुन बड़ी दर्दनाक शदीद बहुत सख्त है। जालिम बस्तियों को रब इसी तरीके से पकड़ता है, यानी जो जुल्म करते हैं ना, ऐसी जुल्म करने वाली बस्तियों को अल्लाह ताला, यानी जालिम को अल्लाह ताला मौका देता रहता है, उसको मोहलत देता है, लेकिन फिर जब उसको पकड़ता है तो अचानक पकड़ता है, और उसकी पकड़ भी बहुत शदीद होती है। इन्ना बेशक फी जालिका इसमें ला आयतन यकीनन एक निशानी है, लिमन उसके लिए जो खौफ और डरे, अजाब अल आखिर आखिरत के अजाब से, जालिका ये वो, यानी कि जो लोग तो आखिरत के अजाब से डरते हैं उनके लिए इसमें वाज़े निशानी है, और वो इससे नसीहत पकड़ सकते हैं और अपने अमाल की इस्लाह कर सकते हैं। ज़ालिका यौमुन ये वो दिन है, मजमूउन के जमा किए जाने वाले हैं, लहू इसमें, अन्नासु सब लोग, व ज़ालिका और ये वो, यौमुन दिन है जिसमें, मशहूद सबकी हाजिरी होगी, यानी लोगों के जमा करने किए जाने का दिन, योम कयामत रोजे आखरत लोगों के जमा किए जाने का दिन है, इसमें सब लोग जमा होंगे, और ये हाजिरी का दिन है, इसमें सब हाजिर किए जाएंगे। वमा और नहीं, नुअख्खिरुहु हम मुअख्खर करते हैं उसको, इल्ला मगर लिया अजलिन मअदूद एक मुकर्रर वक्त पूरा करने के लिए, यौम जिस दिन यक्ति वो वक्त आ जाएगा, ला तक ला तो नहीं, तकल्लमु बात करेगा नफ्सुन कोई शख्स, इल्ला मगर भी इज्नी उसकी इजाजत से, फमिन हम तो उनमें से शकी शकी उन कोई बदकिस्मत होगा, वह सईद और कोई खुशकिस्मत होगा। यानी अल्लाह ताला ने इस क्यामत के दिन को एक मुकर्रर मुद्दत तक मुअख्खर किया, और मुअख्खर करने की वजह क्यों है, क्योंकि एक मुद्दत इस दिन के आने की मुकर्रर हो चुकी है, इसलिए ताहीर की जा रही है।
और क्या होगा उस दिन, उस दिन अल्लाह के इज़्ज़त के बगैर कोई कलाम नहीं कर सकेगा। कहते हैं कि उस दिन सिर्फ अम्बिया को बोलने की इजाजत होगी, अम्बिया के अलावा कोई भी बात नहीं कर सकेगा, और अम्बिया तमाम अम्बिया सिवाय नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये कह रहे होंगे कि या अल्लाह मुझे बचा ले, मुझे बचा ले, जबकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे होंगे कि या अल्लाह मेरी उम्मत को बचा ले, या अल्लाह मेरी उम्मत। फअम्मा, फिर रहे अल्लादीना, वो लोग जो शकू सब बदबخت हुए, फफिन नार, तो वो आग में होंगे, लहूम उनके लिए, फीहा उसमें, जफीर बहुत चीखना चिल्लाना, हुआ शहीक और शदीद दहाड़ना होगा। यानी कि कोई तो बदबخت होगा और कोई खुशबخت होगा उस दिन, और जो लोग बदबخت होंगे वो आग में होंगे और आग में उनकी चीहो पुकार होगी। जफीर कहते हैं बारीक आवाज में चिल्लाने को, और शहीक कहते हैं कि मोटी आवाज में चिल्लाना दहाड़ना। खालिदीना फीहा, सब हमेशा रहने वाले हैं उसमें, मा दामत समावात वल अर्द, जब तक कायम रहेंगे आसमान और जमीन, इल्ला मगर माशा रब्बुक, जो चाहे तेरा रब, इन्ना रब्बका, बेशक तेरा रब, फालून, कर गुजरने वाला है, लिमा, उसको जो, लिमा, उसको जो युरीद, वो चाहता है। इसमें ये कहा जा रहा है कि जो लोग जहन्नम के साथी हैं वो उसमें हमेशा रहेंगे। अब इस आयत के तर्जुमा से, जब तक कायम रहेंगे आसमान और जमीन, कुछ लोग ये मुगालता, कुछ लोगों को लगता है कि शायद जब तक जमीन और आसमान कायम है तब तक ही जहन्नमियों का अजाब मिलेगा, यानी जहन्नमियों का अजाब दायमी नहीं है, लेकिन ऐसे मुराद ये नहीं है। मा दामत इस समावात वल अर्द, बेसिकली अरबों में एक मुहावरा था, यानी जब वो किसी चीज के दवाम की बात करते थे ना कि कोई चीज हमेशा रहेगी, तो तब वो ये मुहावरा यूज करते थे कि ये तो जब तक जमीन और आसमान कायम है तब तक ये चीज कायम रहेगी। यानी इससे ये, चूंकि अरबी जुबान में कुरान पाक नाजिल हुआ है और सबसे पहला जो है नजूल कुरान पाक का हुआ अहले अरब पर हुआ, इसलिए ये मुहावरा भी इसमें इस्तेमाल हुआ है, और इससे मुराद ये है कि जहन्नमियों का जो अजाब होगा वो दायमी ही होगा, कभी खत्म नहीं होगा। वह अम्मा, और रहे अल्लादीना, वो लोग जो सुईदू, सब खुशकिस्मत बनाए गए, फफिल जन्नत, तो वो जन्नत में होंगे, खालिदीना, सब हमेशा रहने वाले हैं, फीहा उसमें, मा दामत इस समावात वल अर्द, जब तक उसमें, उसमें जब तक कायम है आसमान और जमीन, इल्ला मगर मा शा रब्बुक, जो चाहे तेरा रब, अताअन, ये ऐसी अता है, गैर मजदूस, जो नहीं खत्म होने वाली। यानी नेक बख्त जिन्होंने नेक अमल किए, खुश नसीब, वो जन्नत में होंगे और वो उसमें हमेशा रहेंगे, जब तक जमीन और आसमान का, यानी उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। ये ऐसी अता है, ये ऐसी नेमत है जो कभी भी खत्म नहीं होगी। यानी कि जो मुसलमान अपने गुनाहों के सबब जहन्नुम में डाले जाएंगे, तो फिर जब अहले जन्नत या उनके बारे, उनके लिए सिफारिश करेंगे, वो जहन्नुम से निकाल कर जब वो जन्नत में लाए जाएंगे, तो फिर जन्नत में आने के बाद वो उसमें से कभी निकाले नहीं जाएंगे, बल्कि वो उसमें हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे। फला पसना तकू आप हूफी मिरियतिन, किसी शक में, मिम्मा, उससे जिसकी या आबुदू, इबादत करते हैं, हा उला, ये लोग, मा या आबुदू, नहीं वो सब इबादत करते, इल्ला मगर कमा, जिस तरह या आबुदू इबादत करते थे, आबा उहुम, उनके अबाव अजदाद, कबल, इससे पहले, व इन्ना, और बेशक हम, लमुवफ़ून, लमुवफ़ूहुम, यकीनन पूरा पूरा देने वाले हैं उन्हें, नसीबहुम, उनका हिस्सा, गैर मंकूस, के उसमें नहीं कोई कमी की गई होगी। यानी कि ये लोग तो आप इनकी, जिन मबूदों की इबादत करते हैं उन, उनके गलत होने में आप बिल्कुल किसी शक में ना रहें, बल्कि ये तो उन मबूदों की इबादत करते हैं जिनकी इबादत इनके अबाओ अजदाद भी करते आ रहे थे, और जो ये गलत काम करते हैं उनकी सजा इनको पूरी पूरी दी जाएगी, उसमें कोई कमी नहीं की जाएगी। वलकद, और यकीनन बिला शुबा, आतेना, हमने दी, मूसल किताब, मूसल किताब, मूसा को किताब, फख्तलिफा, फिर इख्तलाफ किया गया, फी ही, इसमें, वलौला, और अगर ना होती, कलिमतुन, वो बात, सबकत, जो पहले गुजर चुकी, जो पहले हो चुकी, मेर रब्बी का, तेरे रब की तरफ से, लकुजिया, तो जरूर फैसला कर दिया जाता, बैनहुम, उनके दरमियान, व इन्नहुम, और बेशक वो, लफी शक, यकीनन शक में है, मिनहु, इससे, मुरीब, बेचैन करने वाले शक में। यानी कि मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने जो किताब दी थी उसमें भी उन्होंने इख्तलाफ किया, और उसमें भी वो बेचैन करने वाले शक में ही पड़े रहे। इन्ना, और बेशक, इन्नहु, बेशक वो, बिमा, उससे, जो ये अमलूना, वो अमल करते हैं, खबीर हु, बहबर है, फस्तकिम, बस आप साबित कदम रहें, कमा, जैसा कि उमिरता, आप हुक्म दिए गए हैं, वमन, और वो भी जिसने ताबा, तोबा की, माँ का, आपके साथ, वलाता तो गौ, और ना तुम सब सरकशी करो, इन्नहु, बेशक वो, बिमा, उसको, जो तामलूना, तुम सब अमल करते हो, बसीर, खूब देखने वाला है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथ जिन लोगों ने तोबा की, जो ईमान लाए, उनको हुक्म दिया जा रहा है कि आप सब लोग इस्तकामत रखें, साबित कदम रहें,
और जो ये सरकशी करने वाले लोग, जो सरकशी कर रहे हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, उनको अल्लाह ताला खूब देखने वाला है। वला तरकनू, और ना तुम सब झुको, इल्लज़ीना, उन लोगों की तरफ जिन्होंने, वला मुज़ून किया, फतमस्सकुम, वरना छुएगी तुम्हें, अन्नार, आग, वमा, और नहीं होंगे लकुम तुम्हारे लिए, मैं दून इल्लाही, अल्लाह के सिवा, में अउल मिन अउलिया, अ कोई दोस्त, तुम फिर ला तुम सरून, नहीं तुम सब मदद किए जाओगे। यानी जो जुल्म करने वाले लोग हैं उनकी तरफ मायल ना हो, उनकी तरफ झुको ना हो कोई फायदा हासिल करने के लिए, वरना तुम्हें आग छू लेगी और फिर तुम्हें, तुम मदद नहीं किए जाओगे। वह अकीम सलात, और आप कायम करें नमाज, तौरफा ये नहार, दिन के दोनों किनारों में, व जुलफन, और रात और कुछ घड़ियों में, मिनल लैली, रात की भी, इन्नल हसनाती, बेशक नेकियां, युज़हिबना, दूर कर देती हैं, अस्सय्यिआती, बुराइयों को, ज़ालिका, ये ज़िक्रा, नसीहत है, लिज़्ज़ाकिरीन, याद रखने वालों के लिए, वस्बिर, और सबर कीजिए, फ़इन्नल्लाह, बस बेशक अल्लाह, ला युज़ीउ, नहीं जाया करता, अजरल मुहसिनीन, नेकी करने वालों का अजर। नमाज कायम करने का हुक्म दिया गया है। अब इसमें तौरफा ये नहार से मुराद फजर और मगरिब की नमाज भी हो सकती है, और जुलफ, और ये जो है वह जुलफ मिनल लैल, और कुछ घड़ियों में, रात की भी, इससे मुराद तहज्जुद की नमाज है। दिन के दोनों किनारों पर से मुराद, और रात का कुछ हिस्सा, बेशक यानी कि नमाज जब आप कायम करें, जो नेकियां होती हैं, जब आप नेक अमल करते हैं, नमाज कायम करेंगे, उसके अलावा और नेकियां कायम करेंगे, तो नेकियां बुराइयों को यकीनन दूर ले जाती हैं। उसके अलावा सबर का हुक्म दिया गया है, क्योंकि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, जो सबर करते हैं अल्लाह ताला ऐसी नेकी करने वालों का अजर जाया नहीं करता, ऐसे मुहसिनीन का अजर जाया नहीं किया जाता। यानी बेसिकली इसमें क्या अहकाम है, नमाज कायम करने का हुक्म दिया गया है, और उसके अलावा तहज्जुद का भी एक तलकीन की जा रही है, और सबर का भी हुक्म दिया जा रहा है। फलौला, फिर क्यों ना काना हुए, मिनल कुरूनी, उन उम्मतों में से, मियाँ कबलिकुम, जो तुमसे पहले थी, उलू बकियती, कुछ लोग भलाई के, भलाई वाले, के यनहौना, वो सब मना करते, अनिल फसादी, फसाद करने से, फिल अर्ज, जमीन में, इल्ला मगर, कलीलन, थोड़े, मिम्मन, उन लोगों से, जिनको, आ जईना, हमने निजात दी, मिनहुम, उनमें से, व तबा अल्लजीना, और पीछे लगे वो लोग, जिन जिन्होंने वाला मुंह, सब ने जुल्म किया, माँ उस उन चीजों के, जो के उतरीफू, वो सब आसूदगी दिए गए, फी ही, उसमें, वकानू मुजरिमीन, और थे वो सब जुर्म करने वाले। यानी इसमें बताया जा रहा है कि जो बस्तियां हलाक हुई थी, उनमें ऐसे लोग क्यों नहीं थे जो के नेकी की तलीन करते, फसाद करने से मना करते, बल्कि उनमें बहुत ही कम लोग थे जिन्होंने ऐसा किया था, जो कि नेकी की तंगज़र करते रहे और फसाद से मना करते रहे, फिर उन लोगों को अल्लाह ताला ने निजात भी दे दी, और जिन्होंने जुल्म किया था और जो अपनी आसाइशों में ही मस्त रहे, तो फिर ऐसे जुल्म करने वालों को भी अल्लाह ताला ने सजा दी। वमा, और नहीं काना है रब्बू का, आपका रब, लियुहलिका, के वो हलाक करे, अलकुरा, बस्तियों को, बिजुल्मिन, जुल्म से, वह इस हाल में के अहलुहा, उसके रहने वाले, मुस्लिहून, इस्लाह करने वाले हैं। यानी कि अल्लाह ताला ऐसा नहीं है कि जिस बस्तियों में, जिन बस्तियों में इस्लाह करने वाले लोग मौजूद हों, वो उनको अल्लाह ताला जुल्म के जरिए से हलाक कर दे। वलो, और अगर शाह चाहता रब्बू का, आपका रब, लजाला, जरूर बना देता, अन्नासा, लोगों को, उम्मत वाहिदतन, एक ही उम्मत, वला यजालूना, और लेकिन वो सब हमेशा रहेंगे, मुख्तलिफीन, सब इख्तलाफ करने वाले, इल्ला मगर, मन जिस पर रहीमा, रहम किया, रब्बू का, आपके रब ने, वली जालिका, और इसीलिए, खलकहुम, उसने पैदा किया उन्हें, वतम्मत, और पूरी हुई, कलिमतु बात, रब्बी का, आपके रब की, लअमलअन्ना, के जरूर बिल जरूर में भर दूंगा, जहन्नम, जहन्नुम को, मिनल जिन्नति, सरकश जिनों से, वन्नासी, और इंसानों से, अजमाइन, सब। यानी बेसिकली इंसानों को तो अल्लाह ताला ने आजमाइश के लिए ही पैदा किया, अगर अल्लाह ताला चाहता तो उनको एक उम्मत ही बना देता, लेकिन फिर दुनिया की तहलीक का मकसद, रोजे, जजा और सजा के दिन का कयाम, ये सब फिर इसका क्या मकसद होता, लेकिन अल्लाह ताला ने तो इंसानों को एक आजमाइश के लिए पैदा किया है, इसलिए उनको एक उम्मत नहीं बनाया, बल्कि वो हमेशा आपस में इख्तलाफ करते रहेंगे। यानी जो दीन हक का रास्ता इख्तियार कर लेगा वो तो आजमाइश में कामयाब है, और जो दीन हक का रास्ता छोड़ देगा तो वो आजमाइश में नाकाम है, और फिर उसके लिए सजा होगी। फिर उसमें से अल्लाह ताला कुछ, अल्लाह ताला जिस पर चाहे वो रहम भी करता है, अल्लाह ताला, फिर अल्लाह ताला के जैसे जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो लोग दीन हक का रास्ता छोड़ के गुमराही का रास्ता इख्तियार करते हैं, तो फिर अल्लाह ताला ऐसे
लोगों को, ऐसे जिन और इंसानों को जहन्नुम से भर देता है, भर देगा। वकुल्लन, और हर जरूरी चीज को, नकुसु, हम बयान करते हैं, अलैका, आप पर, मिन अम्बाई रुसुल, रसूलों की खबरों में से, माँ जो के, नुसब भी तू हम मजबूत करते हैं, भी उसके साथ, फुआद का, आपके दिल को, वजा का, और आया आपके पास, फी हाजिल हक, इन वाकयात में हक, व मौइज़तुन, और नसीहत, व ज़िक्रा लिल मुमिनीन, और याद दहानी सब ईमान वालों के लिए। वकुल, और कह दीजिए, लिल्लज़ीन, उन लोगों से, जो ला युमिनून, नहीं वो सब ईमान लाते, मालू, तुम सब अमल करो, आला मकानातिकुम, अपनी जगह पर, इन्ना, बेशक हम, आमिलून, हम सब अमल करने वाले हैं। यानी इसमें ये चीज कही जा रही है कि ये रसूलों की खबरें हैं, ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हम आप पर इसलिए बयान करते हैं ताकि आप पर आपका दिल मजबूत हो, यानी आपको पता चले कि आपकी जो ये लोग तकजीब करते हैं ये कोई नई बात नहीं है, इससे पहले भी ये लोग रसूलों की तकजीब करते रहे हैं। और फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये सारे ये वाकयात, ये सब हक हैं, कुरान पाक हक है, और ये कुरान पाक नसीहत है कि याद दहानी है ईमान लाने वालों के लिए, और बेशक आपके पास हक आ चुका है। वहां तजीरू, और तुम सब इंतजार करो, इन्ना, बेशक हम, तजीरू, सब इंतजार करने वाले हैं। वलिल्लाही, और अल्लाह ही के लिए है, गैबु समावाती, आसमानों का गैब, वल अर्दी, और जमीन का, व इलैही, और उसी की तरफ, युर्जउल अम्रु, लौटाए जाते हैं काम, कुल्लहू, वो सब के सब, फअबुदहू, सो आप इबादत करें उसी की, व तवक्कल, और भरोसा करें, अलैही, उसी पर, वमा, और नहीं, रब्बु का, आपका रब, भी गाफिलिन, बिल्कुल गाफिल, अम्मा, उससे, जो तामलून, तुम सब अमल करते हो। यानी जमीनों आसमान का गैब सब अल्लाह ताला ही के लिए है, अल्लाह ताला ही को मालूम है, और सारे का सारा मामला अल्लाह ताला ही की तरफ लौटाया जाता है, बस आप अल्लाह ताला की इबादत कीजिए, उसी पर भरोसा कीजिए, और आप जो करते हैं उससे अल्लाह ताला गाफी, जो ये लोग करते हैं, जो तुम लोग करते हो, तुम सब लोग जो अमल करते हो, उससे आप, तुम्हारा रब बिल्कुल भी गाफिल नहीं है। सूरह यूसुफ स्टार्ट हो गई है, उसकी आयत नंबर 1 से 2। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम रा, तिलका, ये आयातु, आयते हैं, अल किताब अल मुबीन, वाजे किताब की, इन्ना अंज़लनाहु, बेशक हमने नाजिल किया है उसको, कुरआनन, अरबियन, अरबी कुरान बनाकर, लअल्लकुम ताकिलून, ताकि तुम सब समझ सको। सबसे पहले तो अल्लाह ताला ने फरमाया वाजे किताब की आयात हैं, यानी कुरान करीम की जो आयते हैं ये बहुत वाजे हैं, और कुरान पाक को कुरान अरबी बनाकर भेजा गया ताकि तुम सब समझो। आसमानी किताबों के नजूल का जो मकसद होता है वो लोगों की हिदायत और रहनुमाई होता है, और ये मकसद उसी वक्त हासिल हो सकता है जब वो किताब उस जुबान में हो जिसको वो समझ सकें। इसलिए हर आसमानी किताब उसी कौमी जुबान में नाजिल होती है जिस कौम की हिदायत के लिए वो उतारी गई होती है। अब कुरान करीम के चूंकि मुहातिब अव्वल, यानी पहले, सबसे पहले मुहातिब वो अरब थे, इसलिए कुरान भी अरबी जुबान में नाजिल हुआ। इसके अलावा कुरान पाक जो अरबी जुबान है वो बहुत फसाहत और बलागत वाली है, और मानी के एतबार से भी दुनिया की बेहतरीन जुबान है, इसीलिए इसे कुरान अरबी बनाकर भेजा गया। नहनु नकुसु, हम बयान करते हैं, अलैका, आप पर, अहसन अल कससी, बेहतरीन बयान, बीमा, उस जरिया से के, अवहैना, हमने वही किया है, अलैका, आपकी तरफ, हाजल कुरआन, ये कुरआन, व इन, और यकीनन, कौन थे आप में कबल ही, इससे कबल, लमिन अल गाफिलीन, जरूर बेखबरों में से। यानी कि ये बेहतरीन बयान है कुरान पाक, इसमें बेहतरीन किस्से बयान किए गए हैं, और ये अल्लाह ताला का बयान करता है, और इससे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेखबर थे, जिससे ये पता चलता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब नहीं है, उनको वही बातें मालूम थी, और कोई भी, इसी तरह कोई भी नबी आलिमुल गैब नहीं होता, बल्कि उसको वही बातें मालूम होती हैं जो कि अल्लाह ताला उनको बताता है। इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी गैब की वही बातें मालूम थी जो उनको अल्लाह ताला बयान फरमाते थे। उसके अलावा अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब का इल्म होता तो अल्लाह ताला क्यों फरमाते कि कबल ही लमिन अल गाफिलीन, और यकीनन आप थे इससे कबल जरूर बेखबरों में से। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो गैब का इल्म था वो अल्लाह ताला ही उनको देते होते थे। इस जब कौला, कहा यूसुफ, यूसुफ ने भी अभी ही अपने बाप से, या अबती, ए मेरे अब्बा जान, इन्नी रुआई तू, बेशक मैंने देखा, अहद अशारा, 11,
कौकबन सितारों को, व शमसा और सूरज, वल कमारा और चांद को, आई तो हूं मैंने देखा उनको ली अपने लिए साजिदीन सजदा करते हुए। यहाँ पर अब हजरत यूसुफ अलैहि सलाम का किस्सा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया जा रहा है, जिसमें हजरत यूसुफ अलैहि सलाम ने ख्वाब में देखा कि उन्होंने देखा कि 11 सितारे, सूरज और चांद उनको सजदा कर रहे हैं। फिर वो ख्वाब उन्होंने अपने बाप को बताया। अच्छा, इस ख्वाब की तबीर जो जैसा कि इस सूरत के आखिर में पता चलता है, इस 11 सितारों से मुराद तो हजरत यूसुफ अलैहि सलाम के वो 11 भाई हैं, और सूरज और चांद से मुराद उनके वालिदैन है यानी माँ और बाप है। قال يعقوب عليه السلام نے کہا یا بنیا اے میرے چھوٹے بیٹے لا تقصص نہ تو بیان کرنا رؤیا کا اپنا خواب علی اخواتی کا اپنے بھائیوں پر فیقیدو ورنہ وہ سب تدبیر کریں گے لکا تیرے لیے کئی دن کوئی بری تدبیر ان الشیطان بے شک شیطان دل انسانی انسان کا عدو و مبین دشمن ہے کھلا अब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने सतेले भाइयों को सुनाने से क्यों मना फरमाया, क्योंकि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने ख्वाब से ये अंदाजा लगा लिया था कि उनका ये बेटा जो है वो अजमत की शान वाला हामिल होगा, इसलिए उन्हें अंदेशा हुआ कि ये ख्वाब सुनकर उनके दूसरे भाई भी उनकी अजमत का अंदाजा करके कहीं उन्हें नुकसान न पहुंचा दें, इसलिए उन्होंने ये ख्वाब उन्हें अपने भाइयों को बताने से मना कर दिया कि कहीं वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की अजमत का अंदाजा करके उनसे उनके खिलाफ कोई तदबीर न चलें, और बेशक इंसान यानी कि शैतान जो है वो इंसान का खुला दुश्मन कैसे है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाइयों के दिल में शैतान यकीनन बोझ और नफरत की आग जो कि पहले ही भड़की हुई थी और ज्यादा भड़काता, और वो उनके खिलाफ कोई चाल भी चल सकते थे। वकज़ालिका और इसी तरह यजतबी का चुनेगा तुझे रब्बू का तेरा रब, वयुअल्लिमु का और वो सिखाएगा तुझे तअवील अल अहादीस बातों की ताबीर असल हकीकत से, वह युतिम्मु और वो पूरी करेगा नियमतहु अपनी नियमत अलैका आप पर, वअला आलि याकूब और आलि याकूब पर कमा जिस तरह अतम्महा उसने पूरा किया उसे, अला अबावई का तेरे दोनों बाप दादा पर, मियाँ कबलू इससे कबल इब्राहिम व इसहाक इब्राहिम और इसहाक पर, इन्ना रब्बा का बेशक तेरा रब अलीम खूब जानने वाला है हकीम बहुत हिकमत वाला है, लकद अलबत्ता यकीनन का नफी यूसुफा है यूसुफ में, वह इख्वती ही और उसके भाइयों में आयात उन निशानियां लिस्साइलीन सवाल करने वालों के लिए। यानी कि अब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो खास अहम मुकाम यह है वो यह है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से फरमाया कि वो आपको चुन लेगा, आपको बातों की हकीकत यानी ख्वाबों की तबीर बताने का इल्म देगा और आप पर अपनी नेमत पूरी कर देगा। और यकीनन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के और उसके भाइयों के किस्से में सवाल करने वालों के लिए बहुत सी निशानियां हैं। जब कालू उन्होंने कहा ला यूसुफ यकीनन यूसुफ व अखूहू और उसका भाई अहबू ज्यादा प्यारे हैं, इला अबीना हमारे बाप के हाँ, मिन्ना हमसे व नहनु हालांकि हम उसबतुन एक ताकतवर जमात हैं एक जत्था हैं, इन्ना बेशक अबाना हमारा बाप लफी गलाल मुबीन यकीनन गलती में है वाज तौर पर, ओ कुतुलू तुम सब कत्ल कर दो यूसुफा यूसुफ को, अवित अखूहू या तुम सब फेंक दो से अर्दन किसी जमीन में, यखलू के हाली हो जाए, लकुन तुम्हारे लिए वजह तवज्जा अबीकुम तुम्हारे बाप की, वतकून और तुम सब हो जाना मिन बादी ही उसके बाद कौमन सालिहीन नेक लोग। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनके यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई ये कह रहे हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनका जो भाई है यानी बिन्यामीन हजरत बिन्यामीन वो हमारे बाप को हमसे ज्यादा प्यारे हैं, हालांकि हम 11 भाई ताकतवर एक जमात है एक जत्था है, यकीनन हमारे बाप कुछ बड़ी गलती में। उन्होंने क्या इरादा किया, उन्होंने ये बनाया कि प्लान ये बनाया उन्होंने कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया जाए या उन्हें किसी वरान खाली जमीन में फेंक दिया जाए ताकि बाप यानी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की सारी मोहब्बत और सारी तवज्जो हमें मिल जाए, और कत्ल करने के बाद फिर हम इस गुनाह की तौबा कर लेंगे यानी कौमन सालिहीन नेक लोग बन जाएंगे। कौला कहा कौलुन एक कहने वाले ने यानी उनमें से एक भाई ने कहा, मिन हम उनमें से, ला तकतुलू मत तुम कत्ल सब कत्ल करो यूसुफा यूसुफ को, व अलकूहू और तुम सब फेंक दो उसे, फी गयाबतिल जुब्बी अंधे कुओं में, यल्तकितहू उठा लेगा उसे, बाज़ु सय्यारति कोई राह चलता काफिला, इन को तुम खबर हो तुम फाइलीन सब करने वाले। कालू उन सब ने कहा, या अबाना ए हमारे अब्बा जान, माँ क्या है लका आपको ला के नहीं, तमन्ना आप अमीन समझते हमें, अला यूसुफा यूसुफ पर, वाह हलाके इन्ना यकीनन हम लहू उसके लनासिहून वाकई सब हैर हुआ है।
यानी कि उनमें से फिर एक भाई ने मशवरा दिया कि कत्ल ना करो यूसुफ असलम को, कत्ल ना करो बल्कि उसे किसी गहरे गहरे कुआं में फेंक दो, कोई राह चलता काफला आएगा और उसको उठा लेगा। अच्छा, अब इसमें से आगे फिर उन्होंने अपने बाप के पास गए, अपने बाबा के पास गए, उन्होंने कहा क्या है हमारे अब्बा जान, क्या है कि आप यूसुफ अलैहिस्सलाम के मामले में हम पर यकीन ही नहीं करते हालांकि हम इसके खैर ख्वाह हैं। इससे ये पता चलता है कि वो पहले भी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहीं बाहर ले जाने की इजाजत मांगते रहे होंगे जिसकी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने इजाजत नहीं दी होगी। अरसिलहू, भेजे इसे माना हमारे साथ, गदन कल, यरता वो खूब खाए पिए, व यलअब और खेले कूदे, व इन्ना और बेशक हम लहू उसकी, लहाफिजून सब जरूर हिफाजत करने वाले हैं। कौला उसने कहा, इन्नी लयहज़ुनुनी बेशक मैं यकीनन, बेशक मुझे यकीनन ये बात गमगीन करती है। अब कौला से कौन मुराद है, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, अन के तज़हबू तुम सब ले जाओ भी उसको, वह हाफू और मैं डरता हूँ, अन यकुलहू के खा जाए उसे, अजी वो भेड़िया हुआ वह इस हाल में कि तुम अनहू उससे गाफिल हूँ सब गाफिल हो जाओ। यानी कि अब इससे पहले भाई जो हैं वो 11 भाई वो ये कह रहे हैं कि आप यूसुफ अलैहिस्सलाम को हमारे साथ कल भेज दें, वहां पे खूब खाए पिएगा खेलेगा और हम सब उसकी हिफाजत भी करेंगे। अब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने हश्यात का इजहार कर रहे हैं कि तुम्हारा उसे ले जाना मुझे गमगीन करता है, मुझे डर है कि कहीं तुम अपनी खेल कूद में मसरूफ हो जाओ और पीछे से वीरान मैदानों में, बड़े मैदानों में उस जमाने में भेड़िए बहुत हुआ करते थे कि यानी पीछे से उसको कोई भेड़िया ना खा जाए, तो मुझे तो इस चीज से डरता हूँ। कालू, उन्होंने कहा, ला इन अलबत्ता अगर अकल हू खा जाए उसे भेड़िया, खा जाए उसे, अज़्ज़िबु भेड़िया व नहनु हालांकि हम उस बतून एक ताकतवर जमात है, इन्ना बेशक हम इज़न उस वक्त लखासिरून यकीनन सब हसारा पाने वाले हैं। यानी कि वो ये कह रहे हैं कि अगर हम 11 भाइयों के होते हुए हम इसकी हिफाजत ना कर सके तो फिर तो हम बहुत ही हसारा पाने वाले हैं अगर हमारे होते हुए उसको भेड़िया खा जाए। फलम्मा, फिर जब ज़हबू वो सब ले गए भी उसको, वह और अजमाऊ उन सब ने इकट्ठे होकर तय कर लिया, अं यजअलूहू के वो सब डाल देंगे उसे, फी गयाबतिल जुब्बी अंधे कुएं में, व औहैना और हमने वही की, इलैहि उसकी तरफ, लतुनब्बी अन्नहुम के जरूर बे जरूर तू खबर देगा उन्हें, भी अम्रिहिम हाजा उनके इस काम की, वह हुम ला यशऊरून और वो शऊर नहीं रखते होंगे। अच्छा, अब इसमें उन्होंने क्या किया कि फिर वो उनको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ले गए और उन्होंने तय किया कि उसको कुएं की गहराई में फेंक देंगे। जब वो उन्होंने इरादा कर लिया वो फेंक रहे थे, उसी वक्त अल्लाह ताला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को वही की कि फिक्र ना करो, ये लोग जो काम कर रहे हैं जरूर बे जरूर तू इन्हें खबर देगा उनके इस काम की उस वक्त जब ये लोग शऊर नहीं रखते होंगे। जैसा कि सूरत के आखिर में पता चलता है कि फिर वो सब जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह थे तो वो उनके सामने हाजिर हुए, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको उनके इस जुर्म की खबर भी दी थी, उनको बताया था कि तुम लोगों ने मेरे साथ क्या किया था और मैं यूसुफ हूँ जैसा, और उनको इसकी खबर भी नहीं थी, वो जानते भी नहीं थे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उस वक्त। अबाहू वजाऊ और वह सब आए, अला कमीस ही उसकी कमीज पर, वजाऊ और वह सब आए, अला कमीस ही उसकी कमीज पर, कैसे होगा, वजाऊ और वह सब आए, अबाहुम अपने बाप के पास, इशाअन इशा के वक्त, यबकून वह सब रोते हुए, कालू सब ने कहा, या अबाना ए हमारे अब्बा जान, इन्ना ज़हबना बेशक हम गए, नस्तबिकू हम सब दौड़ का मुकाबला करने लगे, हुआ तरकना और हमने छोड़ दिया यूसुफ यूसुफ को, इंदा मताईना अपने सामान के पास, फाअकलहू तो खा गया उसे, अज़्ज़िब वो भेड़िया, वमा और नहीं आता आप, बिमुमिनीन हरगिज़ यकीन करने वाले, लाना हमारी बात का, वलऊ और अगरचे कुन्ना हूँ हम सादिकीन सच्चे। वो अपने वालिद के पास आए इशा के वक्त रोते पीटते और उन्होंने ये कहा कि हम दौड़ का मुकाबला करने चले गए थे और हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने सामान के पास छोड़ा और उनको एक भेड़िया खा गए। यानी उन्होंने अब उनको पता था कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उनको हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का यकीन नहीं करेंगे, इसलिए उन्होंने बात बनाने के लिए ये कहा कि अगरचे हम सच भी बोल रहे हो तब भी आप भी हमारी बात का कौन सा आप यकीन करेंगे। तो यहीं तक था रूप नंबर 3।
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك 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 ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته